गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। आज हम क्या पढ़ेंगे? इंग्लिश बुक रीडिंग। वोवल यू। लुक एट द पिक्चर्स एंड चूज द करेक्ट वर्ड। आपने इन पिक्चर्स को देखना है और इनमें से कौन सा वर्ड सही है वो चुनना है। RUG रग, HUG हग, MUG मग। अब बच्चों बताओ ये पिक्चर्स किसकी है? मग की। किसकी पिक्चर है? मग। मग कहाँ लिखा हुआ है? ये रहा MUG मग। अब ये किसकी पिक्चर है? HUT हट, CUT कट, NUT नट। अब बताओ ये किसकी पिक्चर है? हट। किसकी पिक्चर है? हट, HUT हट, HUT हट, MUG मग। सभी बुक पढ़ के अपनी अपनी ऑडियो सेंड करो। बाय।